गोल्ड बोले तो सबसे बड़ा कंसर्न आज विश्वास और सिक्योरिटी का है। तो अभी जैसे हम डिजिटल गोल्ड ला रहे हैं, कई और भी हमारे साथ प्लेयर हैं इस मार्केट में जो डिजिटल गोल्ड बेच रहे हैं। तो क्योंकि आपको पता है कि इंडिया डिजिटलाइजेशन में इधर 10 साल में काफ़ी काम हुआ है, पर अभी भी वो कॉन्फिडेंस लोगों को ऐप यूज़ करने के लिए वो यूज़ कर पाए नहीं कर पाए, उनको एक डर सा लगता है, एक फियर सा है कि डिजिटल है, पता नहीं क्या कोई साइबर फ्रॉड ना हो जाए, क्या ऐप है। तो इस चीज़ों को लेके कंसर्न्स हैं लोगों को। तो वहाँ पे हम लगता है कि हम आप जैसे लोग जितना हम एजुकेट कर पाएंगे लोगों को, जितना हम बता पाएंगे, बड़ा सेफ मोड है, बट टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, बहुत अच्छा